آزادی مبارک. السلام علیکم, صبح بخیر. مسکراتی مارننگ کے ساتھ آپ سب کو جشن آزادی کی ہزاروں لاکھوں کروڑوں مبارکباد. اور جناب آج ماشاءاللہ 67 برس کا ہو گیا پاکستان, 67, اور ہم سب اس کی خوشیوں میں برابر کے شریک ہیں. کچھ ایسے مہمان جنہوں نے اس کی ایک ایک سالگرہ اپنی آنکھوں سے دیکھی, کچھ ایسے ننے فرشتے جنہوں نے حال ہی میں اس ملک کو دیکھنا شروع کیا, کچھ ایسے جوان جنہوں نے چند سال پہلے سے اس ملک کے ساتھ اپنا سفر شروع کیا, اور بہت سارے ایسے لوگ جو آج جشن آزادی پورے پاکستان میں, پاکستان سے باہر بڑے جوش و خروش کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. ان سب کو میرا سلام. ہم سب یہاں پہ بہت جذباتی انداز سے جمع ہوئے ہوئے ہیں. بہت یہاں پہ آج ماشاءاللہ رش ہے. نارملی اتنا رش ہوتا نہیں ہے, لیکن آج بہت سارے لوگ الگ الگ جگہوں سے یہاں پر آئے ہیں. سو تھینک یو اینڈ ویلکم یو آل. تھینک یو سو مچ. بہت سارے سال گزر گئے اور بہت ساری شکایتیں ہو گئیں, بہت ساری باتیں ہو گئیں, لیکن اب اس چیز کو لے کے آگے بڑھنا ہے کہ نہیں, ہمیں کچھ کرنا ہے, کچھ کر کے دکھانا ہے. ساری شکایتوں کو ہم نے ایک طرف کرنا ہے. اور وہ تمام لوگ جو شکایتیں کرتے ہیں, میں اکثر ان سے یہ سوال کرتا ہوں کہ بھیا آپ نے کیا کردار ادا کیا ہے اس ملک میں اس کی بہتری کے لیے. ہمیشہ ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں کہ ہمیں ایمانداری کی ضرورت ہے, چاہے آپ کسی بھی فیلڈ میں کام کر رہے ہوں, چاہے آپ کسی بھی جگہ ہوں, ایمانداری بہت ضروری ہے. سو ہم سب کو اس ملک کے ساتھ ایماندار ہونا ہے, ہم آٹومیٹکلی بہت ساری چیزوں سے نکل جائیں گے. میرے پاس یہاں پہ مہمان بھی ہیں, اور اس کے بعد میں تھوڑا سا آگے بڑھتا ہوں. میرے ساتھ یہاں پہ ابیا حیدر اور شالیلہ بلوچ ہیں, جو کہ پاکستان وومن فٹ بال ٹیم سے آئی ہیں یہاں پہ. ویلکم آن دا شو. السلام علیکم. السلام علیکم. ویلکم ویلکم آن دا شو. محمد اشتیاق ہے میرے پاس, جو کہ ایشین گولڈ میڈلسٹ ہیں. السلام علیکم. معیز اللہ بیگ ہیں, جو کہ ورلڈ یوتھ اسکریبل چیمپئن ہیں 2013 کے. السلام علیکم. اینڈ رمشا خان ہے. السلام علیکم. آپ سب کو میں ویلکم کرتا ہوں. دیکھیں جی, یہ ہمارے ملک کا فیوچر ہے, یہ ہمارے ملک کے لوگ ہیں, اور یہ اس ملک کو لے کے آگے چل رہے ہیں. تو خوشی ہوتی ہے, اچھا لگتا ہے. دنیا بھر میں پاکستان کا نام یہ لوگ روشن کر رہے ہیں. بڑی بات چیت ہم کریں گے, لیکن آج قومی ترانوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا. تو کاشف بھائی, اپی بھائی کا چشمہ نہیں اتر رہا. کوئی نہیں. اور میرا بھائی کیا حال ہے یار, کیا تیاری پکڑی ہے آج, ہے زبردست زبردست. چلیں جی, اور یہ آیت کو آپ دیکھ سکتے ہیں, آج آیت میرے ساتھ ہے صبح سے. آیت ہیلو جی, شروع کریں جی, پھر اس کے بعد ہم باقی بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں. چیمپئن شپ جیتی ہے انہوں نے. میں آپ سے شروع کرتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ آگے چلتے ہیں. کیسا لگتا ہے پاکستان کے نام کو لے کے آگے چلنا, کسی پلیٹ فارم پہ کھڑے جہاں بہت سارے جھنڈے لگے ہوتے ہیں, اور آپ کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ کا جھنڈا سب سے اوپر آ جائے, تو اس وقت کیا فیلنگز ہوتی ہیں؟ بہت اچھی فیلنگ ہوتی ہے کہ میں نے, مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں نے اپنی کنٹری کے لیے کچھ کیا, اور جہاں انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جہاں پہ بہت سارے اور بھی لوگ ہیں, اور وہ بھی ہیں جو پہلے بھی اپنی کنٹری کے لیے کر چکے ہیں, ان کے انہیں لوگوں کو جو ہے وہ ڈیفیٹ کر کر کرنا بہت اچھی فیلنگ ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ابیا السلام علیکم. ابیا از اے فٹ بال پلیئر آف پاکستان. جی ماشاء اللہ, یہ ٹیگ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ابیا کیسا لگ رہا ہے, سچی بات میں جاننا چاہتا ہوں کہ بینگ اے وومن, بینگ اے گرل, اور آپ فٹ بال ٹیم
मतलब आगे शादी के बाद कोई इसी तरह के प्लान्स हैं या सिर्फ ये फुटबॉल ग्राउंड तक ही रहेगा? Being a woman, obviously it's not an easy thing कि फुटबॉल और वो भी पाकिस्तान में और आजकल के हालात में फुटबॉल ग्राउंड्स में आओ, घर से बाहर निकलो, ग्राउंड्स में आओ, खेलो. बट थैंक गॉड कि फैमिली काफ़ी सपोर्टिव है, तो इस वजह से आई स्टार्टेड माई फुटबॉल करियर इन व्हेन आई वाज 10 और अभी तक आई एम 18 राइट नाउ, तो अभी तक खेल रही हूँ. आई रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान इंटरनेशनली 4 टूर्नामेंट्स में और देयर इज वन मोर अपकमिंग इन नवंबर सैफ कप, तो इंशाल्लाह वी विल बी रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान अगेन इन दैट. माशाल्लाह. सो बहुत कोई फ्यूचर नजर आता है कि हमारी वुमेन टीम जो है वो फुटबॉल ग्राउंड्स में नजर आएगी? फ्यूचर अगर तो सही से वर्कआउट करें इस टीम के ऊपर, तो फ्यूचर पाकिस्तान वुमेन फुटबॉल का बहुत ब्राइट है. अगर तो हमें सही एक्सपोजर मिले, प्रॉपर गवर्नमेंट की तरफ से प्रॉपर सपोर्ट मिले, हर तरह से हमारा ऐसे ले अपनी मत नहीं आई तो पागल हुए हैं बेचारे, आपस में लड़ी जा रहे हैं, हम क्या कह सकते हैं उनको, ए फड़िया गया, ओदी वीडियो आ गई, तो फलाना ये हो गया, तो कुछ छोड़ दें, हम अपना अपना काम करते हैं इंशाल्लाह. आप भी माशाल्लाह फुटबॉल टीम का हिस्सा हैं. सो व्हाट डू यू थिंक, क्या लगता है कि किस तरह से हमारे जो यंगस्टर्स, यहाँ देखो आपसे भी छोटे बैठे हैं, तो इनको क्या ऐसी कोई मोटिवेशन मिलनी चाहिए कि ये भी ग्राउंड में उतरें या ये भी पाकिस्तान के झंडे को लेके आगे चलें? फुटबॉल इन पाकिस्तान या अभी जो है बहुत वुमेन फुटबॉल जो है बेसिकली बहुत ही एक चाइल्ड लेवल पे है. अभी जो है इसको सिर्फ 10 ईयर्स हुए हैं जो फुटबॉल, वुमेन फुटबॉल पाकिस्तान में आया है. एंड बीइंग फुटबॉल प्लेयर, मैं कहती हूँ लड़कियों से, कहती हूँ कि लड़कियाँ घर से निकलें बिकॉज स्पोर्ट्स में हिस्सा लें, क्योंकि घर में बैठ के तो मतलब ये तो वही बात हुई, कहीं से कोई आगे नहीं बढ़ेगा. वुमेन फुटबॉल में लाइक वुमेन हिस्सा ले रही हैं, काफ़ी और भी गेम्स हैं जिनमें लड़कियाँ हिस्सा ले रही हैं, जिससे हम लोग का मुस्तकबिल बदलेगा और इसी तरह ही हमारे जो है पाकिस्तान का नाम आगे रोशन होगा इंशाल्लाह. इंशाल्लाह आप माशाल्लाह ताइक्वांडो ताइक्वांडो खेलती हैं आप? जी बिल्कुल. और बड़ा ज़रूरी है ये वैसे? जी आजकल के लिहाज से तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो है हम लोग इस फील्ड की तरफ आएँ और सेल्फ डिफेंस में भी बहुत यूज़ होता है. ठीक है, ये सुन लो. क्यों? मुझे पता था आइडिया है, मुझे तुम्हारा भी आइडिया अपना भी. जी ताइक्वांडो वाली लड़कियाँ तुमने मेरी तरफ ही करनी थी. अच्छा आप माशाल्लाह गोल्ड मेडलिस्ट हैं और पाकिस्तान के नाम को लेके आगे चल रहे हैं. जब ऐसी प्लेटफॉर्म्स पे जाते हैं, जब उन लोगों की ट्रेनिंग देखते हैं, चीज़ें देखते हैं और अपने पीछे सपोर्ट देखते हैं, तो कभी शिकायत होती है कि, मैं तो कह रहा हूँ शिकायत ना करें, लेकिन होता है कि यार नहीं हमने जाना है आगे, और वो जज्बा क्या होता है वहाँ पर? नहीं, जब वहाँ पे हम खड़े होते हैं उस प्लेटफॉर्म पे और जब हमारा नाम वहाँ पुकारा जाता है पाकिस्तान के साथ, और जब हम अपना परसम देखते हैं कि हमने गोल्ड मेडल लिए उन मुल्कों में जिनके पास अच्छे कोचेज हैं, उनको डाइट प्लान अच्छा दिया जा रहा है, उनके पास अच्छे इक्विपमेंट्स हैं, और मैं शिकायत नहीं कर रहा मगर हमारे पास नहीं है, फिर भी हम उस प्लेटफॉर्म पर गोल्ड मेडल लेके आते हैं, तो उस टाइम मैं ही जानता हूँ, एक प्लेयर जानता है उस वक्त उसका क्या हाल होता है. ये टैलेंट है जी पाकिस्तान का. मैं क्रिकेट के हवाले से बात करूं, हॉकी के हवाले से बात करूं, किसी भी हवाले से बात करूं, जी हमारा ये टैलेंट है कि जिन हालात में हम गोल्ड मेडल लेकर आते हैं या जिन हालात में हम मैचेस जीतते हैं या जिन हालात में हम जो ये रेडियो वाले लोग यहाँ बैठे हैं या हम एक्टर्स यहाँ खड़े हुए हैं या बहुत सारे लोग जो अभी हमें देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, जिन जिन हालात में हम काम कर जाते हैं, ये वाकई कोई आम चीज़ नहीं है. मोमी से आके मैं इस हवाले से ज़रूर बात करूंगा. छोटा सा ब्रेक. हाँ जी, ब्रेक से पहले. हाँ, शारजा में मेरे इधर ही चोट लगी थी और ये बार बार आके मुझे मारता है, इसने आज अपनी बच्ची छोड़ी हुई है मेरे पास. छोटा सा ब्रेक, ब्रेक से वापस आते हैं. क्या यहाँ लगी है? दिल दिल पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, वाइटल साइन जो है वो जितने मिलिन अपने वाइटल साइन ने किए हैं, और मेरे ख्याल है कि सभी के सब बड़े दिल के करीब हैं, बड़े प्यारे हैं सब. जुनेद भाई की आवाज़ में दिल दिल पाकिस्तान में पता नहीं एक फ्लेवर और है यार, कोई पता नहीं कुछ एक जाके लगता है वो. कंपोजिशन और शायरी भी बहुत मजे की. ट्रू. हमारे इधर यंगस्टर्स को कौन कौन से पसंद है भाई मिलिन नगमों में? मुझे आपको कौन सा पसंद है? कोई ऐसा पर्टिकुलर तो नहीं, लेकिन दिल दिल पाकिस्तान सबसे ज्यादा पसंद है. अच्छा, होता ना एक वैसे ही के यार. अभी आप लोगों को, आप लोग तो बड़े जोश और जज्बे के साथ घुसते होंगे ग्राउंड में, तो कोई इस तरह का पसंद हो? जीवे जीवे पाकिस्तान एंड देन ये वतन ऑब्वियसली हमारा है, वो वाला काफी ज्यादा मतलब पसंद. हाँ, जीवे जीवे पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान.
इस परचम के साए तले हम एक हैं। अल्लाह करे ये समझ आए लोगों को। जी, और हम जिंदा कौम हैं। हाँ। ये दोनों चीजें ऐसी हैं जो अब हम लोग को जो है सोचना चाहिए कि इस चीज पे चले हम लोग। आजकल तो परचम ही इतने अलग हो गए, वो उस परचम के नीचे खड़े हो गए, कहते हैं इस परचम के साए तले हम एक। जिंदा कौम है, इन हालात में बाकी जिंदा है। हाँ, नहीं नहीं, आजकल मसला ये हो गया ना, वो उस परचम के नीचे खड़े हो गए, कहते हैं इस परचम के साए तले हम एक। हाँ, पहले कौम तो बन जाओ यार, मत करो, शिकायत नहीं करनी, शिकायत नहीं करनी। हाँ, अच्छा बॉस। हाँ, मुझे ए वतन, प्यारे वतन, पाक वतन, जब भी मैं ट्रेनिंग करता हूँ तो मैं नेशनल एंथम ज़रूर सुनता हूँ। इससे मुझे करेज मिलता है और मैं ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस कर सकता हूँ। एक है ये बिल्कुल, आप क्या सुनते हैं? चक्कर लगाएं जी, ये खामा खां की बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं। कुरंगी ग्राउंड में मैच है फुटबॉल का, बिल्कुल जाएँ, सपोर्ट करें अपने यंगस्टर्स को। आप कुछ कह रहे थे मम्मी? नहीं, वो मैं सारा गोल का सुन रहा था। हैं 17 गोल्स? हाँ ना, माशा, सामने का था कोई, अकेले खेल रही थी। 17-0 अगेंस्ट सिंध, यू नो। ओके, वेरी गुड। यही होगा मेरे ख्याल से। नहीं, हाई स्कोर ये इनको दीजिएगा जरा माइक। क्या कह रही हैं आप जी? हमने 22 स्कोर किया है नेशनल्स में अगेंस्ट HEC, हायर एजुकेशन कमीशन, जो एक डिपार्टमेंट है, उसके अगेंस्ट हमने लास्ट ईयर नेशनल्स में 22 स्कोर किया है। 22-0 22-0 ब्रिलियंट, वेरी नाइस। एचसी की ब्लाइंड टीम का मैच है। नहीं, एक्चुअली आवर टीम, वी हैव 7 नेशनल प्लेयर्स इन आवर टीम, 7 प्लेइंग नेशनल प्लेयर्स, वी टू आर इन देम, एंड वी हैव the national goalkeeper in our team, so we have the strongest team. Yeah. This is not cheating, this is professional life. This is professional life. And they have paisi Brazil sahi 7-1 aa raha hai is waqt to. हाँ, मतलब लेकिन अभी जैसे एक हमारी जो स्ट्रीट फुटबॉल टीम है, वो सामने आई है, उसके बच्चे सामने आ रहे हैं। सच हेल्दी साइन के स्पोर्ट्स में बिल्कुल जिस तरह आ रहे हैं। मोइस को देखे ना, मोइस एक अपना क्या कहते हैं, स्क्रैबल एक गेम है। कभी हमारे यहाँ नॉर्मली हम लोगों ने सोचा भी नहीं होगा यार कोई उसकी चैंपियनशिप में जाएगा या कोई इस तरह करके जो है वो सारा कुछ करेगा। ये चले गए वहाँ पर जाके खेला है, और पता नहीं कितने मुल्कों के साथ वहाँ पे मुकाबला किया है, कितने ममालिक थे वहाँ पे? कंट्रीज तो 17 थे और 136 पार्टिसिपेंट्स थे। 136 पार्टिसिपेंट्स, और वहाँ जाके मुकाबला किया जी। तो क्या मतलब, क्या लग रहा था कि पहुँच जाओगे आगे, क्योंकि ये तो बड़ा मुश्किल काम है यार जी, क्योंकि सपोर्ट बहुत ही फैमिली की तरफ से भी और पाकिस्तान स्क्रैबल एसोसिएशन की तरफ से। एक बात बताएं, जब आप लोग इस तरह से जाते हैं, जब आप खेलने के लिए खड़े होते हैं, तो हमारा तराना बजता है? वैसे यहाँ पे नहीं था, लेकिन जो मैं एक और चैंपियनशिप खेलने गया था वहाँ पर था। अच्छा। वहाँ पे पूरी टीम के साथ एक परेड भी थी। अच्छा। तो जब हम थाईलैंड गए थे तो वहाँ की प्रिंसेस के सामने सब हुआ था। हमारा तराना बजता है, अब सोचें यार क्या क्या वो समा होता है, वो जज्बा है जो जीत पे लाता है जी। बिल्कुल, तालियां होनी चाहिए यार हमारे मिसेज के लिए। असल में हमारी जो फुटबॉल प्लेयर्स हैं उन्होंने जाना है, उनका मैच है, इस वजह से मैं उनसे थोड़ी सी बात कर रहा था, और बहुत ज़रूरी है। लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, कुरंगी में आज मैच है इन लोगों का, बिल्कुल जाइए, जाके सेलिब्रेशन कीजिए, पाकिस्तानी झंडे लेकर जाइए, खूब सारा सपोर्ट कीजिए हमारी इन दोनों नौजवान जो बेस्ट प्लेयर्स हैं इनको। आगे बढ़ते हैं, ताइक्वांडो की तरफ आते हैं थोड़ा सा। नवीद इधर हो जा। हाँ, ये अब आया सही बंदे पे। नवीद तू इधर हो जा यार, तू इस पे सोफे पे आ जा। हाँ, शॉर्ट नहीं बन रहा था थोड़ा सा जी। अब आप बताइए, जब आप लोग जाते हैं मुकाबला करने के लिए मुख्तलिफ ममालिक में, तो किस तरह से आप लोगों को समझाया जाता है या बताया जाता है कि आप लोगों को किस तरह फाइट करनी है, और क्या कंडीशंस होती हैं, कितना प्रेशर होता है उस वक्त? प्रेशर तो बहुत होता है, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारी कंट्रीज़ होती हैं और हम लोग को पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना होता है, और अच्छा हम लोग कोशिश होती है कि हम लोग की तरफ से अच्छी रिप्रेजेंटेशन हो हम लोग पाक, और जब हम लोग मेडल्स लेते हैं तो जब फ्लैग ऊपर होता है आपका तो उस मतलब आप अगर पंच वंच किसी को मारें तो गिर जाएगा। नवीद आया जरा, प्रैक्टिस है नहीं। गेम में जो है पंच नहीं होता बेसिकली, किक्स ज्यादा यूज होता है। किक्स होता है, चलो आओ देखते हैं किक्स आया कि नहीं। एक मिनट, हम सब में से बड़ा कौन? यासिर, सबसे बड़ा भाई है, सबसे
नहीं नहीं देखो छोटा पिटता है सबसे ज्यादा, मैं तो पहले घर में भी हमारी दोस्ती हो गई, वो मुझे नहीं मारे, शी इज जस्ट अ गर्ल, डोंट वरी यार, पता नहीं क्या पता वो ऐसी बोल रही हो, जस्ट अ गर्ल, देखो इनको हम देते हैं फुटबॉल, उनका उन लोग अभी इस वक्त उसमें कैलूला में वो लोग दोनों क्या लफ्ज लाया है ये उर्दू पे आया ये कैलूले अच्छा सो मैं मजाक कर रहा हूँ सीरियस मत होइएगा वरना मैं फुटबॉल उनको देता और इसको गोलकीपर बनाता और फिर इसको पता चलता क्या आप ये कह रहे हैं कि वो बच्ची इस पे प्रैक्टिस नहीं करेगी तो करवा लें आज फिर यासिर आप नाराज नहीं हो मैं तेरा दिल नहीं तोड़ सकता प्लीज ना मैं तुझे मैंने ऑफिशियली बेटा बनाया है मैं उठो नवीद उठ जा मेरे बाप बेटे के चक्कर में मैं क्यों पिटूं वैसे भी मैंने उन्हें बताया मैं भी ट्रेनिंग और ऊपर से पहले उसकी हील चेक कर ले चालीस ड्रामों में कंटिन्यूटी में ही है जी क्यों और तुम्हें भी नहीं वैसे मैं तुम्हें बताऊं इट्स अ वेरी गुड ट्रिक तुम लिपस्टिक लगा के गेम खेलोगे उसकी डिस्ट्रैक्शन रहेगी वो तुम्हें यूं ही देखता रहेगा क्या होगा तुम जीत जाओगे फुल मस्कारा वस्कारा लगा देना लिपस्टिक लगा के बैठ जाओ और बीच में अचानक से ये भी कर देना हटो नहीं लेकिन जी आप पांचों का बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने टाइम निकाला वो इंडिया जा रहे हैं नेक्स्ट अपनी फाइट के लिए जीत के नहीं आना फिर देखना 15 अक्टूबर को सो क्या ट्रेनिंग्स कैसी हुई है क्या लगता है कहाँ तक जाने का गोल्ड मेडल आएगा नहीं आएगा इंशाल्लाह जब इंसान गोल्ड मेडल की सोचता है तो इंशाल्लाह गोल्ड मेडल लेके आता है बिल्कुल भाईजान बहुत सारे लोग यहाँ पे हैं सबकी दुआएं आपके साथ हैं सबका प्यार आपके साथ है और हमें पूरी उम्मीद है कि आप गोल्ड मेडल लेकर आएंगे और इसी तरह से जहाँ जहाँ आप पाँचों जाएँ पाकिस्तान का नाम रोशन करें और मैं अपने सारे दोस्तों से एक ही बात कहता हूँ सारे यंगस्टर से एक ही बात कहता हूँ कि आप जहाँ भी जाते हैं किसी भी मुल्क में जाएं किसी भी शहर में जाएं किसी भी इलाके में जाएं या ऑन एयर जाएं एक बात याद रखें कि आपकी जो नेशनैलिटी है वो पाकिस्तानी है आपके नाम के साथ पाकिस्तान का नाम आता है तो खुदा के वास्ते अपने उस पाकिस्तानियत को जो है वो जरा सा भी एक स्टेप मतलब आप जब अपने मुल्क से बाहर जाते हैं तो देन यू बिकम द एंबेसडर आप एज एन एंबेसडर जाते हैं आइडेंटिटी बन जाने शनाख्त होती है आपकी तो हमें हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए सबकी जितने भी हैं हम लोग आप लोग जो देख रहे हैं आप लोग सारे बैठे जब भी बाहर जाएं तो बस ये चीज ध्यान में रखें कि आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हां नहीं बाहर जाके हम लोग बिल्कुल तमीज में रहते हैं लाइन में भी खड़े हो जाते हैं कचरा भी नहीं फेंकते कई दफा नहीं होता नहीं होता कई दफा नहीं होता वो तो अच्छा खैर थैंक यू आप पांचों का मैं थैंक यू कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को जाना है बट एनीवे बाकी मेरी टीम यहीं पे मौजूद है छोटा सा ब्रेक है ब्रेक से वापस आते हैं कहीं मत जाइएगा पाकिस्तान जिंदाबाद